हेलो दोस्तों, एजे टेक्निकल भारत यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आपका दोस्त अजय पाल। दोस्तों, मैं आज लेके आया हूँ कि अपने फ़ोन में बिना नेटवर्क के इंटरनेट कैसे चलाएं। हाँ दोस्तों, अपने फ़ोन को एयरप्लेन मोड पर कर भी नेट चला सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे देखते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन कर दें। तो चलते हैं दोस्तों, वीडियो देखते हैं। तो दोस्तों, हम अपने फ़ोन की स्क्रीन पे आ गए हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि अपने एयरप्लेन मोड पर कैसे अपने फ़ोन में नेट चला सकते हैं। तो दोस्तों, चला सकते हैं, जी हाँ दोस्तों, चला सकते हैं। तो दोस्तों, आज इस ट्रिक को देखकर आप चौंक जाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं अपना यहाँ पे दोस्तों नेट ऑन कर लेता हूँ। तो दोस्तों, आप यहाँ पे नेट ऑन कर लें अपने। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे नेट ऑन कर देता हूँ, अपना डाटा ऑन कर लेते हैं। मैंने नेट ऑन कर दिया। तो दोस्तों, उसके बाद आपको एयरप्लेन मोड पे क्लिक करना है, अपना एयरप्लेन मोड ऑन करना। तो मैं अब एयरप्लेन मोड ऑन कर लेता हूँ। तो मैंने एयरप्लेन ऑन कर दिया। दोस्तों, आपको ऊपर भी दिखाई दे रहा होगा, कोई नेटवर्क नहीं आ रहा। तो दोस्तों, अब उसके बाद चलते हैं हम अपनी सेटिंग्स में। तो दोस्तों, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे कोई नेटवर्क वगैरह कुछ नहीं आ रहा। तो अब चलते हैं अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। तो मैं अपने फ़ोन की सेटिंग्स पे क्लिक कर दिया मैंने। तो दोस्तों, आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट फ़ोन। किसी फ़ोन में दोस्तों नीचे होता है, और मेरे फ़ोन में दोस्तों ये सबसे ऊपर आ रहा है अबाउट फ़ोन। तो आप अबाउट फ़ोन पे क्लिक करेंगे। तो मैं अबाउट फ़ोन पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये मैंने दोस्तों क्लिक कर दिया है। तो दोस्तों, आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो दोस्तों, आप जैसे ही यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इंटरनल स्टोरेज। ये दोस्तों फ़ोन का एक मेमोरी होती है, जो फ़ोन की मेमोरी होती है, इंटरनल स्टोरेज। तो दोस्तों, आप इस पे क्लिक करना होगा। दोस्तों, इस पे आप जैसे ही 6 से 7 बार क्लिक करेंगे तो ये ओपन होगा। तो मैं इस पर 6 से 7 बार क्लिक कर देता हूँ। हाँ दोस्तों, 6 से 7 बार ही क्लिक करना है। तो मैं इस पर आपको करके दिखाता हूँ। तो ये मैं 6 से 7 बार क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों, जैसे अब 6 से 7 बार क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो दोस्तों, यहाँ पे 4 ऑप्शन मिल जाते हैं आपको। फ़ोन इन्फॉर्मेशन 1, फ़ोन इन्फॉर्मेशन 2, बैटरी इन्फॉर्मेशन और वाईफाई इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों, सबसे ऊपर वाला जो है फ़ोन इन्फॉर्मेशन 1, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये मैंने क्लिक कर दिया है। तो दोस्तों, आपको उसके बाद इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको ये देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको, ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा मोबाइल रेडियो पावर। तो दोस्तों, मोबाइल रेडियो पावर, इसके सामने जो ये ऑफ़ हो रहा है, इसको हमें ऑन करना है। तो हम इसे ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों, मैं इसे ऑन कर देता हूँ। तो मैं इसे ऑन करता हूँ। मैं इसे यहाँ पे टैप करके इधर से खींच के मैंने ऑन कर दिया। तो दोस्तों, ये ऑन हो गया है। तो दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे ऊपर जहाँ पे हमारे नेटवर्क रहते हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा डाटा जो हमारे केबी में है, स्पीड आ रही है। तो मैं इसे बैक कर देता हूँ दोस्तों। अब मैं इसे बैक करके दिखाता हूँ। आपको दिख रहा होगा कि ये एयरप्लेन मोड में है, और आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे कोई सिग्नल नहीं आ रहा, कोई नेटवर्क नहीं दिखाई दे रहा, आइकॉन नहीं दिखाई दे रहा नेटवर्क का। तो मैं अब दोस्तों आपको नेट कर चला के दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे गूगल खोल लेता हूँ, कुछ भी सर्च करके दिखाता हूँ दोस्तों। यहाँ पे जैसे मान लो मैं लिख देता हूँ, मैं ये सर्च करके दिखाता हूँ। तो ये मैंने सर्च कर पे क्लिक कर दिया दोस्तों।
तो दोस्तों देख लो यहाँ पे ये नेट चल रहा है। आप चाहो तो मैं यहाँ पे ये वीडियो दिखा देता हूँ चला के। इस पर मैंने क्लिक कर दिया है वीडियो पे, ये देखो यूट्यूब ओपन हो रहा है। आपको बहुत बहुत स्वागत है गुरुज वीडियो में। दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे PFMS के बारे में, जो स्कॉलरशिप की पेमेंट जो। तो दोस्तों आप इस तरह से चला सकते हैं। आप देख लो यहाँ पे स्पीड भी आ रही है, जो दिखाता है शो करता है, और एयरप्लेन मोड में पड़ा हुआ है, कोई नेटवर्क नहीं है, कोई कुछ नहीं। तो दोस्तों आप इस तरह से चला सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना, और दोस्तों वीडियो के लाइक के साथ साथ अपना इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मैं अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।